खतरे के आम लक्षणों की जांच के बाद पहले मुख्य लक्षण के बारे में पूछताछ करें। मां से पूछें, बच्चे को खांसी या सांस लेने में तकलीफ तो नहीं है? अगर मां का जवाब हां में हो तो आगे जांच करें। खांसते हुए बच्चे को निमोनिया या सांस का गंभीर संक्रमण हो सकता है। खांसी या सर्दी के शिकार बहुत से बच्चों में से निमोनिया के शिकार कुछ बच्चों की पहचान करना आपको अवश्य आना चाहिए। अगर बच्चा खांसता है या सांस लेने में दिक्कत महसूस करता है तो पूछें, ऐसा कब से हो रहा है? बच्चा कब से खांस रहा है ये पता लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 30 दिन से अधिक समय से खांसी का कारण तपेदिक, दमा या काली खांसी भी हो सकता है। खांसते हुए बच्चे की जांच में एक जरूरी कदम यह पता लगाना है कि बच्चे की सांस की रफ्तार सामान्य से अधिक तो नहीं है। सांस की तेज रफ्तार निमोनिया का लक्षण है। गिनती करें कि बच्चा 1 मिनट में कितनी बार सांस लेता है। निमोनिया होने पर बच्चे के फेफड़े जकड़ जाते हैं और सांस लेना अधिक मुश्किल हो जाता है। बच्चे का शरीर फेफड़ों में जकड़न और ऑक्सीजन की कमी को पूरी करने की कोशिश करता है, इसलिए सांस लेने की रफ्तार बढ़ जाती है। उम्र के साथ साथ सांस लेने की रफ्तार धीमी होती जाती है, इसलिए सांस की तेज़ रफ्तार के बारे में फैसला करते समय बच्चे की उम्र का ध्यान रखना ज़रूरी है। बच्चे की सांस तेज चल रही है या नहीं, ये पता लगाने के लिए आप गिनकर देखें कि 1 मिनट में बच्चा कितनी बार सांस लेता है और फिर उसकी तुलना आगे बताई गई दरों से करें। अगर बच्चे की उम्र 2 महीने से 12 महीने तक है और 1 मिनट में उसकी सांस की गिनती 50 या अधिक है तो रफ्तार तेज है। अगर 12 महीने से 5 वर्ष तक का बच्चा 1 मिनट में 40 बार या उससे अधिक सांस लेता है तो उसकी सांस तेज है। अगर पूरे 12 महीने का बच्चा 1 मिनट में 40 या अधिक बार सांस लेता है तो उसकी सांस तेज है। अब हम देखते हैं कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता कैसे जांच करती है कि 7 महीने का ये बच्चा 1 मिनट में कितनी बार सांस लेता है। बच्चे की छाती या पेट पर कहीं भी उसकी सांस को उठता गिरता देखें। अगर ये हलचल आपको आसानी से दिखाई नहीं देती तो माँ से बच्चे की कमीज़ ऊपर उठाने को कहें। सांस की हरकत को देखते समय बच्चा एकदम शांत होना चाहिए। अगर बच्चा रोने लगे या अशांत हो जाए तो माँ से उसे शांत करने को कहें। उसके बाद ही गिनती शुरू करें। स्वास्थ्य कार्यकर्ता अब 1 मिनट में बच्चे की सांस गिनने के लिए पूरी तरह तैयार है। आप भी उसके साथ गिनती का अभ्यास कर सकते हैं। हम आपको बताएंगे कि गिनती कब शुरू करनी है और कब बंद करनी है। बच्चे की छाती पर कोई ऐसी जगह चुन लें जहां सांस की हरकत साफ दिखाई दे। अब गिनती के लिए तैयार रहें। गिनती शुरू करें।
गिनती बंद करें। आपने कितनी सांसें गिनी? स्वास्थ्य कार्यकर्ता ने 1 मिनट में 90 सांसें गिनी। बच्चे की उम्र 7 महीने की है, इसलिए उसकी सांस की रफ्तार तेज है। अब छाती का धंसना देखें। इस बच्चे की छाती धंस रही है। इस तरह खांसी या सांस लेने की तकलीफ की जांच पूरी हो